तो भाई लोग ये मेरे यार दोस्त मुझे यहाँ नेचर पार्क दिखाने लाए थे, तो वो तो बंद हो गया नेचर पार्क। तो ये लोग खाली की चूतियापा कर रहे हैं यहाँ पे। जैसे आपको मैं दिखाता हूँ नेचर पार्क क्या ये मेरा ये ओ हट जाओ, ये गाड़ी आ रही है। लेकिन ये सेल्फ़ी वाला जो बंदा है वो अपनी सेल्फ़ी में मस्त है। लेकिन यहाँ का जो मौसम है भाई साहब मैं आपको बताना चाहूँगा बहुत ही बढ़िया। और ये सामने जो लगा है नेचर पार्क है, यहाँ छोटा सा ढाबा है जो भैया ने बोल दिया कि हमारे पास चाबी नहीं है। फिर क्या है, हम लोग वापस जा रहे हैं अब अपने घर पे। ये मेरा भाई है और ये मेरा दोस्त है। मैं अपने भाई के नाल आया हूँ अपनी 4x4 थार पे। चलो फिर आज का ब्लॉग यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं तुमसे बाद में, ठीक है।